नमस्कार दोस्तों, यदि आपको पैरासीटामोल और निमोसिलाइड के कॉम्बिनेशन वाली दवाई लेनी है तो उससे पहले आपको ये जानकारी जरूर ले लेनी चाहिए दोस्तों। जैसे कि इसके कौन सी बीमारी में इसको यूज किया जाता है, कैसे हमारे शरीर में जाके काम करती है, जैसे इसके कौन से साइड इफेक्ट होते हैं, इसको लेते समय कौन सी सावधानी रखनी चाहिए, साथ में इसकी कौन कितनी डोज लेनी चाहिए और इसकी कौन सी टॉप ब्रांड्स आती हैं जो मार्केट में अवेलेबल है, जिसको आप मार्केट से खरीद सकते हैं, फार्मेसी से खरीद सकते हैं। दोस्तों इससे पूरी जानकारी चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जाके पूरा वीडियो देखें।